खानदानी दौलत धुएं में उड़ाए उड़ाए उड़ाए। इधर लचीचा दो प्याली चाय, खानदानी दौलत धुएं में उड़ाए। बाहर निकले भाई की बुलेट पे हम सबको बोलते मियाँ भाई। नवाबों की बस्ती शेरों का है नाका, कुछ बोला पर मेरा है इलाका। मलक पेट हो या तारनाका, हर तरफ मियाँ भाई का डाका। अन्ना या यादो भाई सबको पिलाते हैं मीरानी चाय। नहीं पीते जी हम शराब भाई, हानि करे इसलिए भाई। सुनो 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 मलेश भाई, सुबह सुबह होना ना हरी भाई। पेट भर के डब्बे को निकले गुड़ गरम होना भाई। इसलिए पब्लिक बोलती हमको मियाँ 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 भाई। मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई। अपन को बोलते मियाँ भाई, मियाँ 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 भाई।